बट इसमें ये मशीन की आपकी ज़रूरत नहीं है, ये उनके लिए है जिनकी सीवियर कंडीशन है, हाँ, फिर उनके लिए है। अच्छा मतलब आई एम मच। हाँ मतलब अगर फ्यूचर में ऐसा कुछ हुआ ना गए हुआ, अगर हुआ तो ये और क्योर करने के लिए ज़्यादा बेटर है। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। अभी मॉम से बात कर रही थी, मैंने बोला इट वाज अ गुड आइडिया टू डू 5 सेशंस। शी सेड आई विश मेरा भी ऐसा आप आ जाता। चीज़ें वैसी ही होती हैं, आप जब कंटिन्यूस करते हैं तभी इसको पता चलता है आपको। ऐसे पैर दीजिए इस तरफ, थोड़ा सा आगे जाइएगा, बिल्कुल नहीं छोड़िए, सांस लेके छोड़िए, छोड़िए लूज, सांस लेके छोड़िए, लूज लूज टाइट में, सांस लेके छोड़िए, उठाइए मत, आप उठाइए मत, लूज, बिल्कुल छोड़ दो, लूज छोड़ दीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए लूज लूज, थोड़ा सा ऊपर हो जाइए, लूज रखिए, चलिए मेरी तरफ टांग दीजिए हम साइड, बिल्कुल लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, मेरी तरफ लंबी सांस लीजिए, छोड़िए लूज,
करके। बिल्कुल लूज रखना है। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, वेरी नाइस, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, स्लो स्लो, हल्का रखिएगा। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लीजिए लंबी सांस, छोड़िए, चलो 1 सेट टाइम लेके उठ जाइए, आराम से बैठ जाइए।